दोस्तों, क्या आपके भी फोन में से आवाज आना बंद हो चुकी है? चाहे वो कारण दोस्तों आपका कोई भी हो सकता है। चाहे आपके फोन में दोस्तों पानी चला गया हो, चाहे आपके फोन में धूल मिट्टी चली गई हो, आपके फोन में आवाज नहीं आ रही है तो दोस्तों आपने आज की वीडियो पे बिल्कुल सही क्लिक कर दिया है। आज की वीडियो में मैं आपको बड़े आसान तरीके से समझाने वाला हूँ किस तरीके से आप दोस्तों अपने फोन के स्पीकर को पहले के मुकाबले कर सकते हैं, वो भी बिना किसी दिक्कत के और बिना किसी परेशानी के। यहाँ पे दोस्तों अक्सर क्या होता है कि आप दोस्तों अपने फोन के स्पीकर को साफ नहीं करते हैं, जिसके कारण आपके फोन में से आवाज कम आने लगती है। यहाँ पे दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको कुछ आपके लिए ऐसे हिडन सेटिंग बताने वाला हूँ जिनकी मदद से आप दोस्तों अपने फोन के स्पीकर को दुगना कर सकते हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं स्क्रीन पर। स्क्रीन द्वारा मैं आपको बताता हूँ किस तरह से आपको अपने स्पीकर की आवाज को दोबारा से दोगुना करना है, मतलब कि पहले ऐसा करना है। ठीक है, चलते हैं। आइए दोस्तों, यदि आपके भी फोन के स्पीकर में से कम आवाज आती है तो दोस्तों आज की वीडियो आपको शुरू से लेकर एंड तक देखनी चाहिए। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले सेटिंग करने के लिए अपने फोन का क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। ठीक है, क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों सर्च करना है सेट माई स्पीकर। सेट माई स्पीकर सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको तो पहली वेबसाइट मिल जाएगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे आपको दोस्तों ये हवा वाला और पानी वाला आइकन दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों इस पर क्लिक कर देंगे यहाँ पे आपके फोन में एक साउंड प्ले होगा, जिसके बाद आपके फोन की दोस्तों मिट्टी और पानी, जितने भी दोस्तों आपके फोन में पानी के कण और धूल के कण होंगे वो दोस्तों ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आपको इस बटन को ऑन करना है, जिसके बाद आपके फोन में एक साउंड सुनाई देगा, उसकी वजह से आपके फोन की आवाज बिल्कुल सही हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों पहली सेटिंग हो चुकी है। अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ आपके लिए दूसरी सेटिंग जो कि आपको अपने फोन में करनी चाहिए यदि आपके फोन में आवाज नहीं आ रही है तो। यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली अपने फोन की सेटिंग वाली एप्लीकेशन को खोलना है। सेटिंग वाली एप्लीकेशन को खोलने के बाद यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि यहाँ पे दोस्तों जितने भी आइकन दिए हुए हैं, मीडिया वाले, रिंग वाले, नोटिफिकेशन, अलार्म, ये दोस्तों किसी ने आपके फोन में 0 पे सेट तो नहीं कर दिया। इसको दोस्तों फुल कर देंगे तो आपके फोन में से आवाज आना शुरू हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको चेक करना है कि यहाँ पे आपको ये सेटिंग दे रही होगी डू नॉट डिस्टर्ब, इस पर आपको क्लिक करना है। यदि आपके फोन में ये वाली सेटिंग भी गलती से ऑन कर दी है किसी ने, तब भी आपके फोन में आवाज नहीं आएगी। यहाँ पे दोस्तों इस सेटिंग को आपको हमेशा के लिए बंद करके रखना चाहिए, जिसके बाद आपके फोन में आवाज 100% आएगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपकी इतनी सेटिंग हो चुकी है। अब मैं दोस्तों आपको और भी सेटिंग बताता हूँ जो कि आपके फोन के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है। यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है साउंड एंड वाइब्रेशन में ही, यहाँ पे आपको लास्ट में मिल जाएगा साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली एक सेटिंग करनी है जो कि आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है, जो कि है सुपर ऑडियो। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। सुपर ऑडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये स्मार्ट मूवी, गेम, म्यूजिक वाली सेटिंग मिल जाएंगी। यहाँ पे दोस्तों आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। यहाँ पे दोस्तों आपको ना ही मूवी पे सेट करना है, ना ही गेम पे, ना ही म्यूजिक पे। यहाँ पे दोस्तों आपको स्मार्ट पे सेट कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों स्मार्ट पे सेट कर देंगे, यहाँ क्या होगा, यहाँ पे आपका दोस्तों ऑटोमेटिक सेट हो जाया करेगा। यदि आप दोस्तों मूवी देख रहे हैं, या आप दोस्तों गेम खेल रहे हैं, या आप दोस्तों गाने सुन रहे हैं, उस हिसाब से आपका फोन ऑटोमेटिक सेट कर देगा आपकी ऑडियो को। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपकी इतनी सेटिंग हो चुकी है। अब मैं दोस्तों आपको एक और सेटिंग बताता हूँ जो कि आपके फोन के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है। यहाँ पे दोस्तों आपको लास्ट में स्क्रॉल करना है। लास्ट में स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद लास्ट में आना है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी। सीधा सीधा मतलब है कि यहाँ पे दोस्तों आपको एक्सेसिबिलिटी वाली सेटिंग को खोलना है। एक्सेसिबिलिटी वाली सेटिंग को खोलने के बाद यहाँ पे आपको एक सेटिंग करनी है जो कि आपके सामने है, हियरिंग एक्सेसिबिलिटी में ऑडियो एडजस्टमेंट। ठीक है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके फोन में एक सेटिंग मिल रही होगी मोनो ऑडियो। यदि आपके फोन में भी ये वाली सेटिंग इस तरह से ऑफ है तो दोस्तों आपको सिंपली इस सेटिंग को ऑन कर देना है। जैसे ही आप दोस्तों इस सेटिंग को ऑन कर देंगे, यहाँ पे दोस्तों आपके फोन का जितना भी स्पीकर में बग वगैरह होगा, लैग वगैरह होगा, वो दोस्तों ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएगा और आपकी फोन की आवाज़ दोबारा से दुगनी हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपकी मैंने इतनी सेटिंग बता दी है। अब मैं दोस्तों आपको एक एडवांस सेटिंग बताता हूँ जो कि आपको दोस्तों अपने फोन के प्ले स्टोर से करनी है। यहाँ पे दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर आने के बाद सर्च करना है वॉल्यूम अप। वॉल्यूम अप सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको पहली एप्लीकेशन मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन को आप दोस्तों बिल्कुल ही टचली रूप में यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों इस एप्लीकेशन के 10 मिलियन यूजर हैं। इस एप्लीकेशन को मैं भी अपने फ़ोन में यूज करता हूँ। ठीक है, इस एप्लीकेशन को डाउन करने के बाद आपको सिंपली ओपन करना है। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके सामने सिंपली इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन थोड़ी देर में खुलती है।
पर आपके फ़ोन के साउंड के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होती है। यहाँ पे दोस्तों आपको ये चक्का दे रहा होगा, चक्का को आपको दोस्तों डायरेक्ट नहीं घुमाना है। यहाँ पे आप दोस्तों चक्के को डायरेक्ट घुमाना शुरू कर देंगे तो आपके फ़ोन का स्पीकर भी बेकार हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले तीन बिंदी पे क्लिक करना है। तीन बिंदी पे क्लिक करने के बाद सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दे रहा होगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट 60%, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका दोस्तों 60% पर सेट होगा ऑटोमेटिक, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको आगे पीछे नहीं करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको 60% पर ही सेट कर देना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में एक म्यूजिक को ऑन करना है। म्यूजिक को ऑन करने के बाद वहाँ पे आपको चेक करना है किस % पर आपका साउंड बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको सेट करने के बाद यहाँ पे आपको दोस्तों अब अपने जो मैंने चक्का बताया हुआ था उसको दोस्तों आगे पीछे करना है। जैसा कि मैं दोस्तों यहाँ पे करता हूँ, देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं दोस्तों अपने चक्के को 30% तक ले आता हूँ तो दोस्तों मेरे फ़ोन में आवाज़ बिल्कुल सही तरीके से आएगी। यदि आपके फ़ोन में इतने में आवाज़ सही तरीके से नहीं आती है तो दोस्तों आपको यहाँ पे 60% तक कर देना है जो कि आपने वहाँ पे सेटिंग की थी, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए इतनी सेटिंग कर देंगे तो आप देख पाएंगे आपके फ़ोन में से 100% आवाज़ दुगनी हो ही जाएगी, ठीक है। चलिए दोस्तों हम चलते हैं वीडियो में। मैंने आज की आपको बड़ी आसान तरीके से समझा दिया है किस तरीके से आप दोस्तों अपने फ़ोन की आवाज़ को दुगना कर सकते हैं, और यदि आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो दोस्तों आप अपने फ़ोन में से आवाज़ कैसे ला सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों अब मैं चलता हूँ। वीडियो में जानकारी आपको बढ़िया लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है, ठीक है। चलिए दोस्तों हम चलते हैं, हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए राय राधे, जय श्री मकर।